Good afternoon, Anil. Lovely having you here with us. Now, I know you are familiar with the Sons Share the Load campaign. Just wanted to know your thoughts. Not only are you a father of a son, but you're a father of a son-in-law as well now. So just your thoughts on this campaign, on Share the Load. Well, it's a privilege and honor to be here and meet all of you all over here. Thank you so much. Hello, namaskar. Kasha kai, jorat. Majhe mein ekdam. Kapde dhone ke liye ready hai aap log? Bilkul. Bahut zaruri hai kapda dhona. Bhaiya, kapde aap log dhone. If you don't wash clothes, you will not get good wives and good girlfriends, okay? Very, very important today. गंदे कपड़ों में लड़कियां इम्प्रेस नहीं होती. Absolutely. समझ लो. So this is very, very important. So, well, you know, I have been a big fan of this movement of Share the Load, and I've seen all the films and the kind of movement. This is the way it's been. You know, it's caught on. It's absolutely fantastic. And again, I say it's a privilege and honor to be the friend of the brand and join you in this movement of Share the Load. You have to agree with me. He's a cool father, a cool dad-in-law, a great son, a good husband. Before you came here, we were talking about the success of the campaign, the many, many different facets that this campaign has had. What we're going to show you is a very quick video on the success of Sons Share the Load journey on the screen behind this you. This is very, very important. Please watch it. Please watch it. How the sons can share. In New India, girls are raised to be independent, and the boys? They're raised never having to lift a finger at home. This disparity forces millions of Indian women to give up their ambition. Anil sir, your thoughts now. What kind of an impact can a campaign like this have? As you've seen, 72% to 59%. I think the most important thing is the change of mindset which has happened, you know. And, you know, more and more people and the kind of success this whole campaign has been and the mindset which has changed, which is wonderful. And today, I think it's going to, you know, this is just the beginning. This is the tip of the iceberg. And I see a, you know, a great mindset change even more than what it is. Because me, I have believed in not only equality when I was a son, equality when I, you know, was a boyfriend to my girlfriend who became my wife and then became the mother of my children, and now my children, Sonam, Ria, and Harsh, all three of them. And unfortunately for me, that even Sonam has got married to Anand, who absolutely believes in that. And I'm so happy, I'm so relieved. And, you know, that somewhere that I'm sure Anand's mother, Priya, has, you know, somewhere has inculcated this, you know, that he is going to share the responsibility of Sonam, not only professionally, but even, you know. Within the house. Even in the house. Doing household chores. Absolutely. And I've, you know, it's not that I'm just not saying it. I've seen it with my own eyes. I've felt it. And as Sonam keeps on speaking about Anand, and that as if she's, you know, really honestly been so fortunate to have you know, husband like Anand, and me having a son-in-law like Anand. And I, and that's what we have tried to do with my son also, Harsh. And you know, and obviously both me and Sunita keep on encouraging him. And sometimes, you know, in a way, sometimes you have to shout at him also, you know, in a loving way, so that you know, when he gets married, he also shares the load with his wife. Sometimes boys just need to be told, Anil sir. So tell these boys, doing household chores is not only a woman's job. Absolutely. आप लोग समझ रहे कि नहीं है? क्या अंग्रेजी में बोलूँ, हिंदी में बोलूँ? बोलो क्या बोल रहा है? हिंदी में, अंग्रेजी में? हिंदी में. देखो भैया, अगर अच्छी पत्नी चाहिए, अच्छी girlfriend चाहिए, और अपने माँबाप को खुश रहना चाहते हैं, आप लोग कामयाब होना चाहते हो अपनी ज़िंदगी में, और ये चाहते हो कि ज़िंदगी भर खुश रहे, खुश रहो सारी ज़िंदगी, तो ये बहुत ज़रूरी है कि अपनी वाइफ के साथ, अपने बच्चों को, जो भी आपके बच्चे होंगे, अपनी वीव उनके साथ शेयर द लोड, रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयर करो. घर पर शेयर करना बहुत बहुत ज़रूरी है,
क्योंकि हम लोग ऐसे समझते हैं, हम लोग ये सुन रहे कि नहीं, ये सिटी कब मार, ये बहुत जरूरी है. क्या है कि अब घर पे अगर हम लोग मदद करेंगे कपड़े धोने में, यू नो, कुछ चीज़ों में, इतनी चीज़ें हम लोग जो खुद कर सकते हैं, हम बच्चे खुद कर सकते हैं, अपनी मम्मी की सहायता कर सकते हैं अपनी, और अभी से ही आप लोग करेंगे तो आपको बाद में क्या होगा, सडनली एक माइंडसेट चेंज करना मुश्किल हो जाता है. अभी से अपनी आदत डाल दो, अभी से आदत डालो. क्या करोगे, करोगे कि नहीं, विल यू शेयर द लॉर्ड 100%? थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच. जेन वाई के लड़के हैं ना, दे स्टार्टेड बिलीविंग यस वुमेन शुड आल्सो वर्क एंड वुमेन शुड हैव जॉब्स एंड कंट्रीब्यूट टू द फैमिली. But they also need to know that they need to contribute to the family, they need to contribute to household chores, they need to share the load. Matlab, wife ka income aana, wo unko achha lagta hai. Lekin, apne aap contribute karna itna achha nahi lagta, and that's what we're here to change the mindset of. Isn't that right? And absolutely, and you know, and I'm very, again I said, I'm very proud, I'm privileged, and it's a pleasure. I've loved all the, you know, the kind of information which has been put off, put on, the ads which I've seen. They are fantastic. Matter of fact, I watch it again and again. Even when I was leaving my home, Ria and my daughter said, I said, this is a fantastic moment. And Dad, even Sunita, I said, you have to take out time and be part of this moment. So I'm here. Thank you very much. Thank you for inviting me. And thank you all of you all for being there. Okay? Thank you so much. And this school, you know, ये बहुत बहुत बचपन मैंने बहुत गुजारा है ये स्कूल में, कमाल का. दिस होल ग्राउंड एंड दिस होल एटमोसफियर एंड लुक एट हाउ फॉर्चुनेट वी आर टुडे. लुक एट द ब्रीज विच इज, यू नो, इट्स सो वंडरफुल, इट्स सो वंडरफुल टू बी हियर. सो व्हाट अ टाइम एंड मूवमेंट, एन हिस्टोरिक मूवमेंट टू बी हियर टू जॉइन द मूवमेंट ऑफ शेयर द लॉर्ड. अनिल सर, बिफोर वी डू दैट ग्रेट एपिक लॉन्ड्री लेसन, आई हैव टू टेल यू दैट फिल्म दैट वी जस्ट सॉ, the brand film on Sons Share the Load, it said something like 65 million views. It is at a number of 73 million views and counting. So can we have that? And yeah, this is just the beginning, my friends. This is just the beginning. This is just the beginning. This is just the beginning. Can we have you stand in front of this? 73 million views and counting. That's the kind of impact Zordar Taliya, mera bhaiyo, particular campaign has had. Thank you. I'm going to take thank that you, away. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. I want to share the load with you. Oh, I know. See, sharing the load. That's how it's done. Today, ladies and gentlemen, is indeed going to be a historic day. A new Guinness record is going to be achieved of the largest laundry lesson. With Share the Load, we've made laundry the face of change. We are trying to drive across the country, and to initiate this change, we are attempting the Guinness record of the largest laundry lesson here. This is going to be a historical day indeed. Before we start that lesson, I'd like to invite Mr. Rishi Nath from Guinness to share his thoughts, to say a few words about this lesson, about the parameters, about how it works to achieve a record like this. So, Mr. Nath, it's over to you. Thank you. Good afternoon, good evening. Good evening. Mr. Nath. Good afternoon, boys. This is quite an event. It is about the largest laundry. Kitna scoop use karna hai? Always use a scooping device when you're doing your laundry. Now, aapne detergent to dal diya hai. पर आपने देखा होगा जब भी हम कपड़े धोते हैं झाग बनते हैं ना, वो झाग बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? ऐसे आप, कुछ? Yes. अब आप जिस बकेट में आपने डिटर्जेंट डाला है उस बकेट में डिटर्जेंट घोलिए, उसको आप यू नो शेक करिए, अच्छे से शेक करिए, अच्छे प्रॉपरली झाग बनना चाहिए. इट शुड लैदर प्रॉपरली. एंड में बकेट में डिटर्जेंट नहीं बचना चाहिए, इट शुड लैदर प्रॉपरली. किया सबने? चल रहा है भैया, हम लोग बहुत सीरियसली करते हैं. थोड़ा टाइम जी हम लोगों यहाँ पे, तो झाग बन चुका है. डेडिकेटेड अनिल सर, हम लोग डेडिकेटेड. थोड़ा और कार्डियो करना पड़ेगा आपको. मेरा तो थोड़ा झाग निकल आया. यस, एक्चुअली यू हैव टू बी वेरी वेरी, यू नो. अरे क्या मजा आ रहा है यार, ठंडा ठंडा लग रहा है. आपकी कोई चाइल्डहुड मेमोरी है बबल्स के साथ?
हाँ जी आप खेलते थे बचपन में? अरे हम लोग खेलते भी थे और कभी कभी दूसरों पे पैसा डालते भी थे। ओके तो यहाँ पे मंदिर आकर तो बकेट का झाग बन चुका है, मेरा भी बन चुका है, अनिल सर का भी बनना चालू हो गया है। परफेक्ट। आप लोगों की बकेट्स में लैदर बन चुका है, वेरी गुड, मुझे दिख रहा है वहां पे झाग, अमेजिंग। ओके सो ठीक है, हमको पता चल गया कौन सा डिटर्जेंट यूज करना है, हमें पता चल गया कितना यूज करना है, नेक्स्ट चीज इज डालना कहाँ पे। यहाँ पे तो हमने डाल दिया बकेट में, पर मशीन वॉश भी होता है, तो अगर आपको फ्रंट लोड में यूज करना है तो वहाँ पे एक ड्रॉअर होती है जिसमें आप डोज कर सकते हैं डिटर्जेंट को। टॉप लोड और सेमी ऑटोमेटिक में आप सीधा ड्रम के अंदर डाल सकते हैं, और बकेट में जैसे कि हैंड वॉश जब आप कर रहे हैं जैसे कि अभी किया, आप स्कूपिंग कीजिए, डोजिंग कीजिए और सीधा बकेट के अंदर डाल के झाग बना दीजिए। ठीक है, सो दैट वॉज द फर्स्ट चैप्टर ऑफ नोइंग योर डिटर्जेंट। सबको क्लियर है फर्स्ट चैप्टर? पीछे फर्स्ट चैप्टर क्लियर? उधर पीछे फर्स्ट चैप्टर क्लियर? वेरी गुड, वेरी गुड। नाउ विद दैट वी विल मूव टू द नेक्स्ट चैप्टर व्हिच इज सॉर्टिंग। नाउ बिफोर आई टेल यू हाउ टू डू सॉर्टिंग, आई थिंक दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दैट वी शुड आस्क, दैट व्हाई डू वी नीड टू डू सॉर्टिंग। कपड़ों को सॉर्ट करना जरूरी क्यों है, राइट? नाउ बहुत बार ऐसा होता है कि आपका कोई बहुत अच्छा कपड़ा होगा, आपने पूरे लोड के साथ उसको डाल दिया कलर्ड कपड़े को, और नेक्स्ट थिंग यू नो कि आपका पूरा का पूरा लोड खराब हो जाता है। I'll tell you why you do sorting. एक टाइम था जब मैंने सफेद कपड़ों के साथ दो लाल मोजे डाल दिए अंदर, और फिर मोर पिंक क्लोथ्स देन आई नीडेड इज व्हाट आई गॉट एट द एंड। हम लोग मेरे साथ और मेरी मम्मी के साथ कभी ऐसा हुआ ही नहीं, क्योंकि हमारे पास वॉशिंग मशीन ही नहीं होती थी। सच्ची बोल रहा हूँ, तो कपड़े जो होते थे ज़्यादातर वॉशिंग मशीन होती नहीं थी। वॉशिंग मशीन खरीदना एक एक होता ना, एक एम्बिशन होता था, एक ड्रीम होती थी हर एक वाइफ की, एक मदर की, कि यार एक मेरे घर में भी एक वॉशिंग मशीन हो। तो कितने सालों तक तो मैंने वॉशिंग मशीन ही देखी थी। मैं किसी के घर जाता था, किसी के, मैं जब रेस्ट रूम में जाता था, बाथरूम में जाता था, जो मेरे पारिवारिक संबंधी थे उनके पास वॉशिंग मशीन होती थी। तो जब मैं उनके बाथरूम में जाता था और टॉयलेट में जाता था और वॉशिंग मशीन देखता था तो घूरते रह जाता था, अरे यार क्या वॉशिंग मशीन है, ये वॉशिंग मशीन मेरे घर में कब आएगी। तो मम्मी जो है मेरी कपड़े हाथ से ही धोती थी, तो हमें तो, मुझे तो सिर्फ वही विजुअल है। तो आज मम्मी का विजुअल दोबारा होता है और वॉशिंग मशीन के बारे में आज मुझे बहुत कुछ पता चल रहा है आपसे। अनिल सर आपने फिर सॉर्ट नहीं किया होगा तो हम चाहते हैं, पर वहाँ उस वक्त तो सॉर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ती थी क्योंकि कपड़े अपने आप नजर आ जाते थे, ये लाल है, ये पीला है, ये नीला है, तो उसमें कोई ज्यादा कंफ्यूजन नहीं होता। तो उस टाइम कपड़े हमारे परफेक्ट एकदम सफेद हो जाते थे, मगर अभी बड़ा सॉर्टिंग इज वेरी चीजें फास्ट भी हो गई हैं। वी हैव टू यू नो रीइन्वेंट अवरसेल्फ, वी हैव टू गो विद द वॉशिंग मशीन एंड वी हैव टू सॉर्ट आउट द क्लोथ्स। सो वी हैव टू सी हाउ गुड यू आर एट सॉर्टिंग। आई एम टेरिफिक, आई एम फैंटास्टिक। कम ऑन, लेट्स सी यू डू दिस, चेक दैट आउट। मैं जो चीज पकड़ ले लेता हूं हाथ में उसे फुल जोश में करता हूं। आप लोग भी करते हैं कि नहीं? Sorting Anil, में तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, फटा धड़ा धड़ सॉर्ट करें, वी विल डू इट। व्हाट अनिल सर इज गोना डू इज ही इज गोना डेमोंस्ट्रेट हाउ टू सॉर्ट क्लोथ्स। इट्स वेरी वेरी इजी। राइट हियर देयर इज अ बकेट, सॉरी देयर इज अ बास्केट फुल ऑफ डर्टी लॉन्ड्री, इट्स ऑल मिक्स्ड अप। यहां पे दो और बास्केट्स हैं, कलर्ड क्लोथ्स एंड वाइट्स। सो आई एम गोना लीव एवरीथिंग ओपन फॉर यू हियर सर, एंड व्हाट यू नीड टू डू इज सॉर्ट द लॉन्ड्री फ्रॉम दिस लॉन्ड्री बास्केट into whites, colors, colors. Come on, let's cheer Colored. For Anil Come sir, on. Guys. Oi, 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 sir. थोड़ा सा help कर सकते हैं, थोड़ा सा help. Yes, one color here. Little bit of help. Okay, lots of dirty whites, lots of dirty whites, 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 whites. अच्छा नम्रता, मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि यहाँ पे ये ऑफ वाइट है, ये कहाँ जाएगा, इधर जाएगा उधर जाएगा? टेक्निकली उधर जाएगा, टेक्निकली उधर जाएगा, ठीक है। और ये जो है ये वाला, ये ज्यादातर वाइट है पर इसमें कलर भी है। अगर मैं होंगी तो मैं इसको, आप इसको कहाँ डालेंगे? मैं इसको हैंड वॉश करके देखूंगी कलर। चलो, ये हैंड वॉश में गया, ये हैंड वॉश फाइल में गया। ऑलराइट, दिस इज हाउ यू सॉर्ट whites and colors. Oh
is how you do it. Big round of applause for Anil sir. Thank you very much. So that's how you sort. Basically, that's basic sorting. Matlab color ke hisab se. But there's other kinds of sorting. There are other kinds of sorting also. So mujhe pata hai ki after this exercise, basis color of the clothes ki sorting to aap kabhi nahi bhulenge. Itni achhi exercise aapne dekh liya, wo to aapko hamesha yaad rahega. However, थोड़े से और nuances हैं, थोड़ी सी और details हैं, मैं आपको बता दूँ. दो और तरीके होते हैं जिसके basis पे आप sorting कर सकते हैं. First इसे fabric का type कैसा है, cotton है या linen है या synthetic है, उसके basis पे भी आप sorting कर सकते हैं. More importantly, कपड़ा गंदा कितना है, right? So घर में कभी कभी होता है bed sheets हो गए, आपके curtains हो गए, sofa covers हो गए, which we do not wash daily, right? So then they tend to get more dirty, right? You don't want to mix them with the clothes which are not so dirty. Aapke office ke shirts ho gaye, aapke white kapde ho gaye. You don't want to mix the clothes which are not very dirty with the clothes that are very dirty, right? So you can do that sorting also. So basis color, basis type of fabric, and basis the dirt levels. Clear? Okay. So ek chhota sa video hai taki ye jo maine abhi aapko bataya, ye jo aapne exercise di dekhi उसको समराइज करते हुए एक छोटा सा वीडियो है. सो आई एम जस्ट गोइंग टू प्ले दैट वीडियो फॉर यू सो दैट जो भी हम बात कर रहे हैं वो आपके दिमाग में एकदम. नाउ व्हाट यू हैव टू डू इज यू नीड टू स्क्रब द गारमेंट. तो इसमें है, आप इसको अच्छे से स्क्रब कीजिए डिटर्जेंट में, डिटर्जेंट के पानी में रख के उसको स्क्रब कीजिए. ऑल ऑफ यू ऑल स्क्रब करना चालू कीजिए, पानी में डुबोइए, थोड़ा ड्राई हो जाएगा फैब्रिक क्योंकि पानी में डिटर्जेंट है अभी भी. सो मेक श्योर दैट यू स्क्रब इट, जब तक कि दाग पूरा ना निकल जाए यू कीप स्क्रबिंग इट. वहाँ पे खड़े कुछ स्टूडेंट्स बहुत उतावले हो रहे थे टू स्क्रब, नाउ इज द टाइम टू स्क्रब. आई हैव अ, इन ऑर्डर टू मेक दिस अ लिटिल मोर इंटरेस्टिंग, देयर इज अ स्मॉल जिंगल दैट वी हैव ओवर हियर विद एरियल बाय योर साइड. स्टेन्स हैव नो चांस टू फाइट. मंदिरा वुड बी ग्रेट इफ यू कैन हेल्प रिपीट दिस. डिप स्क्रब चेक एंड रिपीट अंटिल द स्टेन रिमूवल इज कंप्लीट. Dip, scrub, check and repeat until the stain removal is complete. Say it with me. Dip, scrub, check and repeat until the stain removal is complete. Okay. आप बोलेंगे मेरे साथ? Dip. Dip, scrub, check and repeat until the stain removal is complete. They're too busy scrubbing. चलो, we let them do that. As that long is very as important. You're scrubbing. As long as they're long. Scrubbing. Wow. Wow. That is amazing. अब I can already see. मेरा जो sense of competition है, मैं बहुत nervous हो रही हूँ. मेरा इतना जल्दी नहीं जा रहा और इतने अच्छे से नहीं जा रहा. Oh, oh, oh. So how long should you scrub? You should scrub it until you see the remnants of the stain. इसलिए बोला है ना, लड़के लोग better कपड़े धोएंगे अभी future में. लड़के लोग अभी सब लड़की लोग को मम्मी को बोलेंगे कि देखो, we are better in laundry. So the boys. In future, the future generation and the future generation and the present generation is going to be better than and impress their mothers by washing the clothes, and they're going to be better, husbands, better than better the girls. Fathers, yes. And they're going to share the load. Are you going to share? Arey, kya baat hai yaar? Ekdam. बहुत साफ हो गया. Superb, superb, fantastic. क्या बात है? देखो, they were paying attention. They've 400 boys over here and since Stanislavsko High School, history has been created by all of you. Not yet. We still have a little more to go. Yeah. Namrata. थोड़े से दो तीन steps और बचे हुए हैं quickly. अब आपने क्या? वो जल्दी जल्दी वो fast forward में करना पड़ेगा, नहीं तो हमारे जो students हैं वो थोड़े वहाँ वो थोड़े वो result देख चुके हैं. अरे भैया साफ हो चुका है, अभी आगे बढ़ो. Yes. तो अभी ना थोड़ा सा आपको सोपी फीलिंग फील हो रहा होगा. एक और आपके टेबल पे बाल्टी रखी हुई है, विच इज खाली बाल्टी जिसमें डिटर्जेंट नहीं है, फ्रेश वाटर वाला बाल्टी है. अब इस सोपीनेस को हमको निकालना है, राइट? तो हम क्या करेंगे, जो आपने कपड़ा अभी फ्लैश किया ना, वो साफ पानी वाले बाल्टी में डालिए एंड उसको अच्छे से आप रिंस करिए, ठीक है? बहुत सिंपल, उसको पानी में डालिए, उसको एक बार ऐसे डालिए निकालिए जब तक आपको फील हो जाए कि उसकी सोपीनेस अब जा चुकी है, ठीक है? उसकी सोपिनेस चली गई, मतलब कि कपड़ा क्लीन हो चुका है, उसमें से पूरा साबुन All done. निकल चुका है. This chapter is called rinsing, right? Yes. Here we go, rinse. क्या बात है? Fantastic, terrific. ठीक है? Fabulous. थोड़ा सा ना मुझे पानी. Share the load movement कामयाब है. It's a big success.
share the Lord. It's a big success. Hip hip. Hip hip. Cool. For future, क्योंकि ये तो एक छोटा सा कपड़ा था, for future आप बड़े बड़े कपड़े भी धोएंगे, तो दो steps बचे हैं जो मैं फटाफट आपके लिए complete कर देती हूँ. Second last step जो है वो है ringing, जिसे कि हम कहते हैं निचोड़ना. ठीक है, तो अभी पानी ड्रिप होता हुआ आपको दिख रहा होगा, इसमें से थोड़ा सा पानी टपक रहा है, तो आप कपड़े को निचोड़ सकते हैं. आई नो आप लोग बहुत खुश हो रहे होंगे, आपको लग रहा होगा कि पूरा दम लगा देंगे, बाइसेप्स के लिए एक्सरसाइज हो जाएगी. बट जस्ट वन क्विक पॉइंट ऑफ कॉशन ओवर हियर कि आप उतना ही निचोड़िए जब तक कि पानी निकल जाए. आप ज्यादा निचोड़ेंगे, ज्यादा ताकत लगाएंगे, खराब भी हो सकते हैं, कपड़े खराब भी हो सकते हैं. ठीक है, शेप खो जाएगा, शेप बिगड़ सकता है, उनके अंदर के इंटरनल थ्रेडिंग टूट सकती है. तो कैसे, ऐसे ही. तो अभी बाल्टी है आपके पास रिंसिंग वाली, उसमें थोड़ा सा उसके साइड में ऐसे करके आप निचोड़ दीजिए. थोड़ा सा पानी जो एक्सेस होगा वो निकल जाएगा. इसको आप थोड़ा सा ऐसे करके झड़ाइए. आपने देखा होगा अपनी मॉम्स को, वो झड़ाती ऐसा कपड़ा. एंड आपका रिंगिंग, एग्जैक्टली, उसको झड़ाइए आप ऐसे. ओके ओके, एक क्विक डोंट्स, कैशमीर, ऊनी कपड़े, सिल्क, रेयन, लेदर, ये सब आप ज्यादा मत निचोड़िएगा, नहीं तो खराब होने के चांसेस हैं. और फाइनली गाइस, फाइनली हम अपने लास्ट चैप्टर पे पहुंच चुके हैं, विच इज ड्राइंग एंड फोल्डिंग. ओके, तो कुछ नहीं करना आपको, सीधा अब ये कपड़ा है जहाँ पे भी आप, रस्सी पे, लॉन्ड्री, जो आपके पास, अरे वाह, मंदिरा ने तो ऑलरेडी जुगाड़ ढूंढ लिया. सो यू जस्ट हैव टू हैंग इट ओवर देयर, यहाँ पे सुखा देते हैं. ड्राइंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, ड्राइंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. कोशिश करिएगा कि वाइट्स एंड लाइट्स को आप सन में ड्राई करें, ज्यादा डार्क कपड़ों को सन में ड्राई नहीं करें, नहीं तो कपड़ों का कलर उड़ जाने के चांसेस होते हैं. और वुलन्स को, जो हमारे स्वेटर्स, ऊनी कपड़े होते हैं, उसको आप हैंग करने की बजाय फ्लैट सरफेस पे ड्राई करिए, सो दैट उनकी शेप मेंटेन रहेगी. ठीक है, सो देयर इज अ क्विक वीडियो ऑन फोल्डिंग द क्लोथ्स. दिस इज समथिंग यू शुड लर्न. Every boy, every man should learn how to fold their own clothes. Chalo bhai, chalo josh ho ja. Ye best hai, ye chapter best hai. Try करो, थोड़ा डांस करो, थोड़ा मूव करो. I should love drying clothes. That's right, sons. What are you waiting for? Take up the folding challenge. Share the load. I have to say, Namrata, that was a very, very, very informative lesson. मुझे लगता है कि यहाँ 402 लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिला है कि नहीं? घर जाके आप अपनी लॉन्ड्री करेंगे? Would you say lesson learnt? It was amazing. Really amazing. Thank you so much. Okay, so I think the lesson, if it is officially over, I'll have to go and sound the horn. Namrata, is there any final thing you'd like to say? No, we are done. These one are second, now. Hold on. Namrata, apna Mandira. Hold on. Do it.